को प्यारे आका की आमद इस पर इस बड़ी ही पर परेशानी हुई थी, थी।, थी। सबसे ज्यादा जो रोया था आहमद मुस्तफ़ा की वजह से रोया था तो उसके कुछ चेले ये सवाल कर रहे हैं कुरान और हदीस में मिलाद शरीफ का जिक्र नहीं है लिहाजा मिलाद नहीं मनाना चाहिए अल्लाह है आई

कि बेशक, बेशक अल्लाह का बड़ा एहसान हुआ मुसलमानों पर ईमान वालों पर कि उनमें उन्हीं में से एक रसूल, रसूल भेजा अब नंबर दो सुर यूनुस आयत नंबर अठावन में अल्लाह पाक के साथ फरमाता है قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير तुम फरमाओ, खुशी करे और, और वो इनके सब धन दौलत से बेहतर तीन सॉरी दलील नंबर तीन पारा नंबर तीन सूरज बंदुहा आयतम बारह अल्लाह पाक, पाक फरमाता है व अम्मा बि नेमति रब्बिका फहदिस और अपने रब, रब की नेमत का खूब चर्चा करो अल्लाह अकबर इस आयत से पता चला कि अल्लाह पाक के फजल पर खुशी मनाना खुद अल्लाह पाक का हुक्म है अल्लाह पाक के रहमत वाले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया में आमद तमाम से है कि पाक ने इस पर जताया है कि इसका चर्चा करना, इसी पर करना है। आज किसी के यहाँ बच्चा पैदा हो तो वो हर साल सालगिरह मनाता है जिस तारीख को मुल्क आजाद हुआ हो हर साल उस तारीख को जश्न मनाया जाता है और जुलूस निकाला जाता है और जो, जो इस पर तनकीद करे उसे मुल्क का गद्दार कहा जाता है तो जिस तारीख को दो जहां के सरदार सल्लल्लाहु अलैहि दुनिया में तशरीफ लाए वो क्यों ना सबसे बड़ी बढ़कर खुशी का दिन होगा तो लिहाजा मिलाद शरीफ मनाना हुक्म कुरानी पर अमल करना है और क्या ये इतराज़ करने वाला रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत अल्लाह पाक की नेमत और फजल इलाही और रहमत खुदावंदी नहीं मानता या महफिल मिलाद को इस नेमत इलाही का चर्चा और इस फजल और रहमत की खुशी नहीं समझता हाँ या वो ये बताए कि कुरान पाक में या हदीसे पाक में कहीं महफिल पाक मनाने से मना किया गया हम तो ये कहेंगे खाक हो जाए अदू जल कर मगर हम तो रजा खाक हो जाए रजू खाक हो जाए अदू जल कर मगर हम तो रजा दम जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे दम जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे दम में जब तक दम, दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे खाक हो जाए अदू जल कर मगर हम तो रजा खाक हो जाए अदू, अदू जल कर मगर हम तो, तो रजा दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे वज़ल